الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قهر بعزته العزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر لا في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صلوات گفتگو آزمائش کے عنوان سے مختلف مراحل سے گزرتی ہوئی اس منزل تک پہنچی کہ آئمہ ہدا علیہ السلام نے ان ابتلاءات سے نمٹنے کے لیے جو رہنمائی فرمائی ہے جیسا کہ ہم نے گزشتہ ابحاث میں آپ سے گزارش کیا متوجہ ہیں کہ خالق کائنات قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے وَلَنَبْلُغَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ بے شک بلا شبہ لام لام تاکید ہے نون نون تاکید ثقیلہ ہے انتہائی ایمفسس کیا ہے اس آیت اس لفظ پر ہم تمہیں ہرگز قطعاً آزمائیں گے یہ اللہ کی ایک قدیمی سنت ہے ایک حتمی اور قطعی سنت ہے کہ وہ افراد بشر کو آزماتا ہے حالانکہ وہ سب سے بڑا عالم ہے کائنات کا اور ماں باپ بچے کے مزاج سے واقف ہوتے ہیں وہ آزمانے کی ضرورت نہیں معلوم ہی ہوتا پاک پیغمبر کے بارے میں خالق کائنات نے گفتگو کرتے ہوئے قرآن کریم میں بیان کیا وہ یہودی جو نقل مکانی کر کے آئے تھے جنہوں نے اپنی بزنسز شفٹ کیے اپنے اور جو موو ہوئے اپنے علاقوں سے اس سرزمین کی جانب جس سرزمین کے بارے میں کہا گیا تھا کہ پیغمبر آخر الزمان یہاں سے ظہور کرے گا تو قرآن کریم نے ان کے بارے میں بھی یہ کہا کہ یعرفونہ کما یعرفونہ ابناءہم یہ پیغمبر گرامی اسلام کو ویسا ہی جانتے ہیں جیسے انسان اپنی اولاد کو پہچانتا ہے تو اگر والدین اولاد کو پہچانتے ہیں استاد اپنے سٹوڈنٹ کو جانتا ہے اس کی صلاحیت کیا ہے تو پھر خالق کائنات کیسے اپنی مخلوق کو نہیں پہچانتا اس کو کیوں یہ ضرورت پیش آ رہی ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ کہ ہم تمہیں بلا و ابتلا میں مبتلا کریں گے ہم نزول بلا کے ذریعے سے تمہیں آزمائیں گے پہچانیں گے یا قرآن کریم میں فرماتا ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا تاکہ تمہیں آزمایا جا سکے کہ تم میں سے کون عمل کے اعتبار سے بہتر ہے حتی نعلم المجاہدین منکم والصابرین ہم جانیں گے تمہیں
बलाओ इब्तिला में मुब्तला करके हत्ता नअलम अल मुजाहिदीन मिनकुम वस्साबिरीन, कि तुम में से मुजाहिद कौन है, साबिर कौन है, अहले शुक्र कौन है। जैसा कि मैंने आपसे गुजारिश किया था कि ये डिवाइन ऑडिशन है, खालिक कायनात उन अफराद को मुमताज करता चला जाता है दूसरे अफराद से, कौन कितना ज्यादा अहले इस्तकामत है, स्टेडफास्ट है, कौन कितना फेथफुल है, कौन कितना लॉयल है, कौन कितना कमिटेड है, कौन कितना अपने मजहब के साथ एक ऐसी लॉयल्टी रखता है कि वो अनवेवरिंग लॉयल्टी रखता है, कभी बिक नहीं सकता, कभी अपनी जगह से हिल नहीं सकता। मगर सवाल ये है कि खालिक कायनात को ये जानने की ज़रूरत क्या है। कुरान करीम के मुतअद्दिद मकामात पर खालिक कायनात ने इससे मिलती जुलती आयात में ये इजहार फरमाया कि हम आजमाएंगे, और ये हमारी कतई सुन्नत है, ये हमारी सुन्नत जारिया है, ये हमारी हतमी सुन्नत है, ये तगैर नापजीर है, ये चेंज नहीं हो सकती। तो ऐसा क्यों है? तो गुजारिश करूँ आपसे कि कुरान करीम ही की एक आयत है, फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा, कयामत में अल्लाह की एक हुज्जत बालिगा है। जब अफराद आएंगे मैदान कयामत में तो हुज्जत बालिगा क्या है, यानी किसी के पास कोई एक्सक्यूज ना रहे। हुज्जत बालिगा क्या है? एक इंतहाई हैंडसम, इंतहाई स्मार्ट, हसीन, खूबसूरत जवान आएगा मैदान महशर में, वो दुनिया में आलूदगियों में मुब्तला हो गया, आवारा हो गया, राह से भटक गया। उससे पूछा जाएगा, तूने ऐसा क्यों किया, तू सिराते मुस्तकीम से मुनहरिफ क्यों हुआ? कहेगा, परवरदिगार तू ही ने तो मुझे हुस्न का खजाना अता किया, मुझे इतना हुस्न दिया, लोग मेरे पीछे पीछे थे, माल दिया, हुस्न दिया, इम्कानात दिए। जाहिर है क्योंकि जनाब अबुल फतेह बस्ती का कसीदा नूनिया है, ज़ियादतुल मरअ फ़ी दुनियाहु नुकसानुन व रिबहुहु गैरा महज़िब खैर खुसरानुन रज़ी अल्लबानिन हिकमतुन व तुका साकिना वतनिन मालुन व तुग्यानुन। वो कहते हैं कि जितना ज़रूरत से बढ़ जाए माल, वो इंसान को इन्हिराफी राहों पर चला देता है, वो बसा औक़ात उसकी गुमराही का बाइस बन जाता है। रज़ी अल्लबानिन हिकमतुन व तुका साकिन वतन इन मालूम व तुगियानु, एफ्लुएंस माल की फरावानी और डिसोबीडियंस ऑफ गॉड, अल्लाह की नाफरमानी, ये दोनों आपस में एक साथ हैं, ये दोनों नाफरमानी और माल की फरावानी। क्योंकि जब इंसान के पास माल की फरावानी आती है वो केयरलेस हो जाता है, तो ये कहेगा, परवरदिगार तूने खुद ही तो मुझे ये सारे असबाब फराहम किए, इतना हुस्न दिया, हर वक्त निगाहों निगाहें मेरे मुझी का तवाफ करती थी, मेरे गिर्द रहती थी। तो खिताब आएगा, यूसुफ को लेके आओ, यूसुफ को पेश किया जाएगा। जब यूसुफ आएंगे मैदान महशर में तो ऐसा महसूस होगा कि आफ्ताब आलम ताप तुलू कर रहा है, कायनात के सारे हौसन मांद पड़ जाएंगे। उस जवान से खिताब करेगा, बतला तेरा हुस्न यूसुफ के हुस्न की बराबरी कर सकता? एक मैदान महशर में लड़की आएगी, बहुत हसीन थी, मालो दौलत, फरावानियाँ, रिफा, जिंदगी में हर चीज़ की वसअत, वो भी अपने राह को गुम कर बैठी। अब खिताब आएगा कि तूने ऐसा क्यों किया, कहेगी, परवरदिगार तूने इतना अता किया, और कुछ करने के लिए था नहीं, और कुछ था ही नहीं करने के लिए। ये भी इंसान, ये अब आपको समझ में आएगी बात, माशाल्लाह आप बहुत ज़्यादा सफ़ियाज़ा पर, ये सफ़ियाज़ा पर आने वाली कौम माशाल्लाह बहुत शुऊर रखती है, बचपने से इस ओपन यूनिवर्सिटी ने इतना एजुकेट कर दिया है सबको, तो आपको मालूम ही है। वो कहेगी कि परवरदिगार इतनी फरावानी थी, वसअत थी, तो बहक गई। क्योंकि आप सबको मालूम है कि जब इंसान मसाइल में घिरा हुआ होता है, रिस्क मलबूस, मकान, सांस, मरज, कर्ज, दवा, मुनकसिम हो गया इंसान इन्हीं अफकार के बीच, तो जब मसाइल में घिरा हुआ होता है तो वो मसाइल को
हल करते करते, उलझनों को सुलझाते सुलझाते, गरीब की जवानी और सर्दियों की चांदनी रात बगैर किसी की निगाह पड़े गुजर जाती है। ये गली बाजार की मिसाल है, अलबत्ता मैं ऐसी मिसालें अर्ज नहीं किया करती, कोई अदबी जुमला नहीं है मगर तफहीम मतलब के लिए। तो वो तो मसाइल में घिरा हुआ, तो ये बात आपको ज़्यादा समझ में आएगी कि ये मसाइल भी इंसान की नजात का बाइस हैं जो उसे गुमराही से बचा लेते। क्योंकि हर इंसान उस मकाम मुअल्ला पर नहीं होता कि वो सुलेमान की तरह, यूसुफ की तरह, याकूब की तरह, अय्यूब की तरह वुफूर नेमत में जी रहा हो और शैतान को करीब फटकने ना दे, वो सिराते मुस्तकीम ही पे चलता रहे। इंसान बहरहाल बहक जाता है। तो ये जो मसाइल हैं ये इब्तिलाआत हैं, मिन निअमिल्लाह अलल इबाद, ये उसके बंदों पर अल्लाह की नेमतें हैं कि अगर तुम अपनी रजा और रहबत से उसकी राह पर चलना नहीं भी चाहते। यही तो अर्ज कर रही हूँ इतने अय्याम से आपकी खिदमत में कि बसा औकात खालिक कायनात ये समझता है कि ये इबादत और ये जिंदगी जो पाबंद है उसकी मर्जी के मुताबिक ही बसर कर रहा है, लेकिन उन मकामात मुअल्ला को पाने के लिए काफी नहीं। तो फिर खालिक कायनात उसे मुब्तलाए बना कर देता है ताकि वो मकामात उसको हासिल हो सके। तो ये मसाइल और ये इब्तिलाआत भी बसा औकात इंसान के लिए नेमत उज़्मा साबित होते हैं, क्योंकि जिंदगी तो गुजर ही जाती है। अब वो मिसाल आप सुन चुकी हैं कि लबे थनूर बर बी नवा ये ऊर गुजश्त अलसबाह बिजत नारी के ऐ महमूद शबे समूर गुजश्त लबे थनूर गुजश्त। इंसान की जिंदगी तो गुजर ही जाती है, तो ये भी बड़ी नेमत है। अगर शहजादों की तरह जिंदगी गुजारे तो गुजर तो वो भी जाएगी, वो तो बड़ी तेजी से गुजरती है, बादलों की सुरत से ज्यादा तेजी से इंसान की जिंदगी गुजरती, इतनी स्पीड से गुजरती है कि वो रोजाना दिन में 200 बार ये सोचता है कि ये मेरे साथ मजाक क्या हुआ, क्या मजाक हुआ, ये क्या हुआ, गुजर गई इतनी तेजी से। आईना देखता है तो कहता है इतना मिटाया है गुबारे खाकदानी दहर में, इतना मिटाया है गुबारे खाकदाने दहर ने, मुझसे आप अपनी शक्ल पहचानी नहीं जाती। इतनी तेजी से जिंदगी का सफर तय हो गया। तो ये सफर तो बहुत तेजी से, जिंदगी वक्त से जिब्रील का पर मांगती है, इतनी तेजी से जिंदगी वक्त गुजरता है, जिंदगी गुजरती है। तो बेहतर है कि इंसान गुनाह से बचा रहे, उस पर गुनाहों का बोझ ना हो, क्योंकि कयामत में जवाब तो सभी का एक है। जो जिंदगी में मुश्किलात में पिसता रहा चक्की में वो भी, और जो शहजादों की तरह जिंदगी गुजार के गया उससे भी। जब पूछा जाएगा कम लबिस्ता, कितना अरसा दुनिया में थे, लबिस्तो यौमन औ बअज़ यौम या लबिस्तो साअह, एक पलकें झपकने जितनी जितनी देर में इंसान पलकें ब्लिंक करता है, इतनी देर हम दुनिया में रहे, ये दुनिया इतनी मुख्तसर है। तो बेहतर है कि इंसान मुश्किलात में जिंदगी गुजार ले, उसका अजर तो होगा, रिवॉर्ड होगा, अजीम पादाश होगी खुदा की बारगाह से। तो इसको कहा जाएगा कि तू आलूदा गुनाह क्यों हुई, कहेगी परवरदिगार इतना मालो दौलत था, 22वें ग्रेड का ऑफिसर था बाप, पीछे से माल भी काफ़ी था और हुस्न भी बहुत था, कुछ करने के लिए था ही नहीं, या बाप था ही नहीं, कोई फादर फिगर नहीं था, कोई सरपरस्त नहीं था जो मेरी तरबियत करता, माल था, दौलत थी, हुस्न था। खिताब आएगा मरियम को पेश करो, मरियम को मैदान महशर में पेश किया जाएगा। अब जब मरियम आएगी तो मरियम के हुस्न का मुकाबला कोई कर सकता? खिताब आएगा मरियम का सरपरस्त कौन था, मरियम पैदा ही यतीम हुई। अलबत्ता वो अलग बात है कि माँ ने जब अपना हुस्न नियत पाया सबूत तक बारगाह हक में पहुँचा दिया बच्चे की विलादत से पहले ही, तो बारगाह खालिक से वकफ़ला ज़करिया व तकब्बला रब्बुहा बिकबूल हसन व अंबता नबातन हसन व कफ़ला ज़करिया, खुदा ने ऐसी सरपरस्ती में मरियम को दिया कि 10 बाप भी मिलके ऐसी तरबियत ना कर सके। तो खिताब आएगा मरियम को, देख तेरा हुस्न और मरियम का हुस्न बराबरी कर सकता है?
फिर दुनिया का कोई रूलर आएगा, कोई बादशाह आएगा, याद रखिएगा जितने जजेस हैं और जितने रूलर हैं ये जकड़े हुए आएंगे मैदाने महशर में। कहते हैं रूलर अगर जस्ट भी हो, काजी जज अगर सही भी हो, तो मैदाने महशर में बंधे हुए हाथों से आएगा। बाद में फैसला हो जाए तो मकामात भी उतने ही बड़े मिलेंगे, लेकिन आएगा इसी हालत में। ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। जज के बारे में यह है कि अगर एक फैसला जिंदगी में गलत दे दिया तो कोई रास्ते में रुकावट नहीं, सीधा जहन्नम में जाएगा। और रूलर के बारे में जितनी जिम्मेदारियां बढ़ी, जितने ओहदे बढ़े, उतनी जिम्मेदारियां बढ़ी। अलबत्ता आप ज्यादा पुरसकून भी ना हो जाएं जजेस की फैमिलीज को देख के कि इनके साथ क्या होने वाली है कयामत में। हर इंसान का यही हाल है, जिसने भी किसी के बारे में कोई गलत स्टेटमेंट दे दी उसका वही हाल होगा। ये बगैर सोचे समझे जो जबान का डायरिया चलता रहता है, तो इसमें कोई फ़र्क नहीं है कि कोई सुप्रीम कोर्ट में हो या हाई कोर्ट में हो या घर की कोर्ट में हो या गली मोहल्ले की कोर्ट में हो, दोस्तों के लिए फैसला सुनाए, कोई स्टेटमेंट दे, या हर किसी को केयरफुल रहना चाहिए। तो इसको कहते हैं फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा। जब कोई रूलर आएगा वो कहेगा परवरदिगार बादशाही थी, सल्तनत थी, बहुत बड़ा स्टेट था, बहुत बड़ा एम्पायर था और इख्तियारात बहुत ज़्यादा थे, तो ये सारी चीज़ें राह गुम कर देने के लिए काफ़ी थी। खिताब आएगा सुलेमान को ले आओ, सुलेमान को पेश किया जाएगा। खिताब होगा बता सुलेमान से ज़्यादा था। फिर एक बड़ा बिजनेसमैन लाया जाएगा, ताजिर लाया जाएगा, बहुत बड़ा ताजिर था, बहुत पैसे वाला इंसान था। कहेगा परवरदिगार ये तिजारत, ये बिजनेसेस, ये पैसे, ये मालो मता, ये बाइस बना गुमराही का। तो फिर उसके लिए और बहुत से कैरेक्टर हैं, याकूब हैं, अय्यूब हैं, इब्राहिम हैं, यूसुफ हैं, इतने अंबिया एजामे इलाही हैं जो अपने अपनी सोसाइटी के मुआशरे के रिचेस्ट इंसान थे और बड़े सक्सेसफुल ताजिर थे, उनको बुला लिया जाएगा। इसको कहते हैं फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा। खुदा की बारगाह में एक ऐसी हुज्जत बालिगा है कयामत के दिन कि कोई एक्सक्यूज ना होगा। इसीलिए कुरान की आयत ला तअ्तज़िरुल यौम, खबरदार आज के दिन माजरत ना करना। तुम्हारी माजरत का कोई जवाब बनता ही नहीं, बल्कि जब इंसान मरने लगेगा तो सूरह मुबारक मोमिनून की आयत है परवरदिगार अब एक चांस दे दे। क्यों दे दे? वस्तखरजहुम मिन जलाबी बगफलतहुम, इसलिए कि जैसे ही मलकुल मौत ने दरवाजा दिल पे और सल्तनत वजूद पे आके दस्तक दी, فاستخرجهم من جرابي بغفلتهم, غفلت کے پردے نگاہوں کے سامنے سے ہٹے, مجھے پتا چلا کہ جو تو کہتا تھا وہ سچ ہے. اب ایک چانس دے دے, رب ارجعونی لعلی عامل صالحا فيما تركت. خطاب آئے گا کلا, ہرگز نہیں, انہا کلمتن ہو وقائلوها, اس جاہل کی باتیں ہیں, ومن ورائهم برزخون الى يوم يبعثون. अब एक लंबे तूलानी दराज बरज़ख का आगाज हो चुका है, अब छुटकारा हासिल होने वाला नहीं है। तो खुदा की बारगाह में एक ऐसी हुज्जत बालिगा है कि कोई वहां पे एक्सक्यूज नहीं है, कोई वहां पे उज्र पेश नहीं किया जा सकता। ये फलसफा है दुनिया में इंसान को बलाओ इब्तिला में मुबतला करने का, ताकि कयामत में आके इंसान गिड़गिड़ाए ना खुदा की बारगाह में, परवरदिगार एक चांस दिया होता, मोहलत दी होती, एक बार आजमाया होता। क्योंकि दुनिया में आपने ऐसे मज़ाहिर बेशुमार देखे होंगे, आपको किसी की करतूत पता है लेकिन फिर भी वो कहता है मुझे आजमा लेते, मुझे ये जिम्मेदारी सौंप के देखें। जो भगौड़े बार बार मैदान से भागते हैं, हर बार कहते हैं वो आलम लश्कर हमें दे दें, इस बार देखिएगा। तो ये तो इंसान का मिजाज है, नफ्सियात है। इसलिए खालिक कायनात लनबलुवन्नकुम,
हम तुम्हें मकामाते मुअल्ला नहीं दे सकते तब तक के जब तक के तुम्हारी इब्तिला व आजमाइश का मरहला तमाम लोगों के सामने पाया तकमील तक न पहुंचे। और इसमें तमाम शामिल हैं, अंबिया शामिल हैं, मासूमीन शामिल हैं, औलिया शामिल हैं, औसिया शामिल हैं, ताकि कयामत में आके कोई ये ना कहे कि परवरदिगार इनको तूने ये मकामात अता कर दिए, तूने हमें ना आजमाया। इसलिए खालिक कायनात कहता है इज़ तला इब्राहीम रब्बहु बिकलिमातिन फातम्महुन क़ाला इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा इन्नल्लाह तखज़ा इब्राहीम अब्दा क़ब्ला अन यत्तखिज़हु नबिय्या वत्तखज़हु नबिय्या क़ब्ला अन यत्तखिज़हु रसूला वत्तखज़हु रसूला क़ब्ला अन यत्तखिज़हु खलीला واتخذه خليلا قبل ان يتخذه اماما واذا بلغ الى ذلك قال اني جاعلك للناس اماما ہم نے ایک دم عہدہ نہیں دیا ابراہیم میں صلاحیت ہے ظرف قابل ہے لیکن بالقوہ ہے اس کو بالفعل کرنا چاہتے ہیں بالقوہ کیا ہے بالقوہ کہتے ہیں پوٹینشلی ہے اس میں لیکن بالفعل کرنا ہے بالفعل بالفعل کیا یعنی جو اب ہے और किया आपने बिलकुवा तो सब में मौजूद है लेकिन वो बिलफेल होता है या नहीं उसके अंदर जो जो खालिक कायनात ने सलाहियतें उसको अता की हैं जैसा कि एक मकाम पे फरमाता अन्नासु मादिन का मादिन ज़हब वल फिज़ा ये गोल्ड की ये सिल्वर की ये जेम्स ये ज्यूल्स ये सारी काने खालिक कायनात ने हर इंसान को इन कानों का खजाना करार दिया है लेकिन उनको एक्सप्लोर करने के लिए उनको इस्तेखराज करने के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत है वो पैगाम इलाही है अम्बिया इज़ाम इलाही के ज़रिए से वबातरा इलैहिम अम्बियाअहु खुदा ने अपने अम्बिया को उनकी जानिब भेजा। अब कौन है जो उनकी दावत पे लब्बैक कहता है, कौन है जो अपने ज़मीर की आवाज़ पे लब्बैक कहता है? एक रसूल तुम्हारे बातिन में है जिसे ज़मीर कहते हैं, एक रसूल आलम खारिज में है जो अल्लाह का फरिश्तादा है। तो अगर तुम्हारे आलम बातिन में एक्सेप्टेंस है, कबूलियत है, पजीराई है, तो ये जो आलम खारिज में रसूल है तुम उसको लब्बैक कहोगे। यही बात है कि हम कहते हैं रसूल मौजूद थे आफ्ताब हिदायत के पास रहकर भी फलां बदबख्त क्यों कस्ब ज़िया नहीं कर पाया, इसलिए कि कस्ब ज़िया की अहलियत नहीं थी। कस्ब ज़िया वो करते हैं जिनमें अहलियत होती है, बेजर हो तो अबुजर हो जाते हैं। कस्ब ज़िया की अहलियत हो तो इब्तिदा में मुकद्दर पे तारीकी छाई हुई होती है और जब सुबह मुकद्दर ताले होती है तो हुर हो जाते हैं। और जिसमें कस्ब ज़िया की अहलियत नहीं होती वो आफ्ताब इमामत के पहलू में रहकर भी, आफ्ताब रिसालत के पहलू में रहकर भी हिदायतों से बेबहरा रहता है। तो जितनी एक्सेप्टेंस तुम्हारे बातिन में होगी उतनी ही लब्बैक की सुरअत आलम खारिज में होगी, उतनी तेजी से। ये इंसानों में भी है, ये पत्थरों में भी है। याद रखिएगा कायनात की हर चीज हयात रखती है, कायनात की हर चीज शऊर रखती है। इसीलिए पत्थरों में बाज पत्थर बहुत मुमताज है। अकीक को इतना ज्यादा शर्फ क्यों हासिल है? अकीक से रिस्क में वसअत आती है अगर खालिस अकीक हो, सही अकीक हो, रिस्क में वसअत आती है, बुजुर्गी आती है, इज्जत आती है। अकीक हाथ में हो दस्ते दुआ बुलंद करें, दुआ कभी रद्द नहीं होती। क्यों? कहते हैं पहला पत्थर, पहला स्टोन जिसने क्विकली एक्सेप्ट किया विलायत अहले बैत को, इज़्तला इब्राहीम रब्बहु बिकलिमातिन फातम्महुन्ना, खुदा ने इब्राहीम से मुख्तलिफ इम्तिहानात लिए। जैसा कि हमने गुजारिश किया 30 सिचुएशंस में, डिफरेंट सिचुएशंस में खालिक कायनात ने इब्राहीम को डाला। 10 का बयान सूरह मोमिनून में है, 10 का सूरह तौबा में है, 10 का सूरह अहज़ाब में। इम्तिहानात तो मालूम नहीं कितने थे, मगर 30 इम्तिहानात तो कुरान ने हमारे लिए भी बयान कर दिए जनाब इब्राहीम के। इब्राहीम को मुबतला किया बहुत से इम्तिहानात थे, लेकिन उलमाए तफसीर ने, क्योंकि कुरान का एक जाहिर है और कुरान का एक बातिन है, और सिर्फ एक बातिन नहीं है, बातिन है, हिडन मीनिंग्स कुरान करीम के बेशुमार हैं जो आपको जाहिरी जायजे से हासिल नहीं होते। तो इब्राहीम के बारे में भी यही कहते हैं कि खुदा ने हर नबी पे
विलायत अहले बैत को पेश किया। तो जब इब्राहिम पे पेश किया, जब इब्राहिम से इम्तिहान लिया, इब्राहिम से पूछा, 5 पूछे, उसने 12 बतलाए। काला इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, खालिक ने और फिर इब्राहिम को जो खुदा ने आजमा, इन्नल्लाह तखजा इब्राहिम अब्दा, पहले मकाम अब्दियत, फिर मकाम हुक्म, मकाम नबुव्वत, फिर मकाम रिसालत, फिर मकाम खुल्लत। उसके बाद जब तरक्की और इर्तिका बशर के इन मराहिल को कामयाबी के साथ तय करते करते करते, ये अब्द खुदा, ये रजुल रब्बानी, ये मर्द इलाही उस मकाम पे पहुंचा, तो खालिक कायनात ने फरमाया, इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, ताकि कयामत तक कोई ये एतराज ना कर सके कि आजमाए बगैर कैसे ओहदा अदा कर दिया। तो ये एक इलाही हिकमत है, और फरमाया आपने, ये एक डिवाइन विजडम है इन तमाम चीजों के पसे पर्दा। फलेजा खुदा इम्तिहान लेगा, जब उसने कहा लनबलवन्नकुम, चूंकि खिताब मोमिनीन से है, लनबलवन्नकुम, हम हर सूरत में तुम्हें आजमाएंगे, तो खालिक कायनात ने जब इम्तिहान की जरूरत किया कि ये लाजिम है, तो साथ ही फरमा दिया, घबरा ना जाना, जजा फजा ना करना, बेकरारी ना करना, बेचैन ना हो जाना, रास्ते से कहीं बिदक ना जाना, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, क्योंकि मैं अर्ज किया करती हूँ ये वो मकतब है जहाँ पे इलाज इलनेस से पहले आता है, शिफा बीमारी से पहले आती है, मरज से पहले उसका दरमान बयान किया जाता है। लिहाजा फरमाया वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, दो चीजों से मदद तलब करना, इस्तईनु मदद तलब करना बिस्सब्र, सब्र के जरिए से, वस्सलात और अदायगी है। सब्र याकूब का चेहरा कभी यूसुफ की जबी, सब्र याकूब का चेहरा कभी यूसुफ की जबी, सब्र मरियम का तकद्दस कभी ईसा का यकीन, सब्र की मसनद एजाज सरे अर्श बरी, सब्र की मसनद एजाज सरे अर्श बरी, सब्र है खातम अंगुष्ट सुलेमान का नगी, सब्र की तब ए हसी जब भी मचल जाती है, सब्र की तब ए हसी जब भी मचल जाती है, शोल की नार की गुलजार में ढल जाती है, सब्र मुंज और हवाओं की हथेली पे चराग, सब्र मुंज और हवाओं की हथेली पे चराग, सब्र महताब के सीने में दमकता हुआ दाग, सब्र महताब के सीने में दमकता हुआ दाग, सब्र तशकीक के जंगल में तयक्कुन का सुराग, सब्र कलियों का तकल्लुम कभी खुशबू का दिमाग, सब्र कलियों का तकल्लुम कभी खुशबू का दिमाग, सब्र हर जोरों से तुम खुद से भुला देता है, सब्र हर जोरों से तुम खुद से भुला देता है, सब्र दुश्मन को भी जीने की दुआ देता है, सब्र हर जोरों से तुम खुद से भुला देता है, सब्र दुश्मन को भी जीने की दुआ देता है, सब्र पैबंदे जमी है कभी अफलाक शिकार, सब्र पैबंदे जमी है कभी अफलाक शिकार, सब्र जंजीर की शोरिश कभी जिंदा का फिशार, सब्र इल्हाम की मंजिल कभी आयत का वकार, सब्र इल्हाम की मंजिल कभी आयत का वकार, सब्र बख्शिश का खजाना कभी हिकमत का हिसार, हाथ में जब भी विलायत, हाथ में जब भी सखावत का अलम लेता है, हाथ में जब भी सखावत का अलम लेता है, सब्र मुजरिम को विलायत की सनत देता है, रुमाले जहरा दे देता है, सब्र मुजरिम को भी विलायत की सनत देता है। वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, सब्र के जरिए, नमाज के जरिए से अल्लाह से इस्तेआनत तलब करो। जरूरी नहीं बला टल जाए, लेकिन ये जरूर है, हो सकता है बला टल भी जाए, हो सकता है बला नीस्तो नाबूद हो जाए,
और ये भी हो सकता है कि खुदा आपको इतना कवी कर दे, इतना स्ट्रॉन्ग कर दे, इरादों में इतना फर्म कर दे कि वो इब्तिलाओ बड़ा ही लरजने लगे, इतनी इस्तकामत आ जाए, इतना हौसला आ जाए। कब आला खिदमत का जवारही बशदुद आलल अजीमत जवानही, इतना आजाओ जवारह को मजबूत कर दे, इतना कल्ब व ज़हन को इतनी ताकत अता कर दे कि वो मुकाबला कर सके इन हालात का। कज़ुबुर अल हदीद यही कहा गया अहले बैत के सच्चे चाहने वालों के बारे में। और फिर नहजुल बलागा में मौला कायनात ने जो अपने ट्रू फॉलोअर्स के क्वालिटीज जो उनकी बयान की हैं उसमें फरमा नुज़िलत अनफुसुहुम मिनहुम फिल बलागा लती नुज़िलत फिर रखा इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कोई मलाली नहीं है, कोई खौफ ही नहीं है, कोई परेशानी नहीं, कोई इस्तराब नहीं। टकराते हैं मुश्किलात से और ये मुश्किलात, ये बलाएं, ये आजमाइशें इब्तिलाउहुम तुहफतुन लहुम लतरफी दरजातिहिम, वो इनको तोहफा इलाही और हदीया परवरदिगार तसव्वुर करते हैं। वो समरात की कुर्बानी आजमाइश हो, औलाद की हो, जानों की हो, भूख की हो, खौफ की, करबला में सभी कुछ तो दिखाई देता है, खौफ है या नहीं, भूख है या नहीं, समरात की कमी है या नहीं, अम्वाल की कमी है या नहीं, जानों की कुर्बानी है या नहीं, हर आजमाइश है, लेकिन ऐसी इस्तकामत है, ऐसा कोह इस्तकामत है मीर कारवां ने करबला, कि करबला में सारी फौजें उस तने तनहा जख्मी सरदार को देख के, उसकी इस्तकामत को देख के लरज रही है। और वो सजदा आखिर में जिस इस्तकामत का मुजाहरा करता है, आखिरी रगे गर्दन बाकी है। और ये फिर हम किसी तकरीर में बयान करेंगे, इलाही तरक्तुल खल्कतुर रन फी हवाक वाईतमतुल आयाला लिकै अराक फलो कत्तऊनी बिल हुब इरबन इरबा लमा हन्नल फुआदु इला सिवाक। परवरदिगार, हुसैन का दिल तेरे गैर की जानिब नहीं झुक सकता, बेशक इस बदन नाजनीन को रेजा रेजा कर। हमारी मोहतबर किताबों में से है बिशारतुल मुस्तफा लिशीअतिल मुर्तजा, अरबी की किताब है, बड़ी नफीस किताब है, पुर बरकत किताब है। बशारतुल मुस्तफा, हुजूर की जानिब से खुशखबरी, लिशीअतिल मुर्तजा, मुर्तजा के शियों के लिए खुशखबरी। उस किताब में नकल किया गया और आयतुल्लाह जनाबे मुसवी इस्फहानी मिकयालुल मकारिम, और इसके अलावा भी कुछ किताबें हैं जो मेरे जहन के गोशों में हैं, अलाइमुज़्ज़ुहूर मीर जहानी। मीर जहानी ने तो जो अलाइमुज़्ज़ुहूर में बयान किया वो ये है, अलमौतुल अहमर वलमौतुल अबियस। उन्होंने फरमाया कि ज़माना आखिर में, ये बड़ी मशहूर हदीस है, मगर इस वक्त रेफरेंस उनकी किताब का बयान कर रही हूँ, रेफरेंसेस तो इसके बेशुमार हैं और तमाम मज़ाहिब ने इसको बयान किया। अलमौतुल अहमर वलमौतुल अबियस, मौतुल अहमर रेड डेथ, मौतुल अबियस वाइट डेथ। रेड डेथ अंडरस्टूड है कि ब्लड शेड के जरिए से, वॉर्स के जरिए से। वाइट डेथ उसके बारे में कहा जाता है डिजीजेस, क्लेमिटीज, नेचुरल डिजास्टर्स, फ्लड, अर्थक्वेक वगैरह वगैरह वगैरह, और डिजीजेस वगैरह जिनमें इंसान मर सकता है। फरमाया कि 2/3 ह्यूमैनिटी का आखिरी ज़माने में, यानी अगर सारी इंसानियत को 3 हिस्सों पर तकसीम किया जाए तो 2 हिस्से, 2/3 ह्यूमैनिटी का ख़त्म हो जाएगा आखिरी ज़माने में इस रेड डेथ और वाइट डेथ की वजह से। गौर फरमा आपने, ये हदीस है, ऑथेंटिक हदीस है। आका ने इरशाद फरमाया, मौला कायनात की हदीस है, फरमाया वलौ अल्का नफ्सहु बितहलुका। मैं एक रेसिपी बताना चाहता हूँ, एक नुस्खा, और अगर उस पर अमल पैरा हो जाओ तो तुम्हें बलाओ आजमाइश से निकलने में आसानी होगी, या तो रिलीफ मिलेगा या तो मुश्किल ही भाग जाएगी, और या फिर यह कि खुदा तुम्हें इतना कवी कर देगा कि तुम्हें तकलीफ ही ना हो। गौर किया आपने, तो आका ने फरमाया वलौ अल्का नफ्सहु बितहलुका, अगर इंसान के जिस्म में एक जर्रा भी बाकी ना रह जाए असबाब हयात का, यानी मेडिकली उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी हो, सिर्फ सांस आ रही हो, या वो वेंटिलेटर पे है बिलफर्ज, या ये कि होश में है, अभी ब्रेन डेथ नहीं हुई, मगर सब कुछ उसका ख़त्म हो गया। आका ने फरमाया इसको प्रैक्टिस करके देखो। अलबत्ता इसमें शरायत वही हैं जो मैंने पहले बयान की, कि ज़बान की इफ़ेक्टिवनेस, और वो कहीं से ख़रीदी नहीं जा सकती।
صدیوں کی ریاضت سے ملتی ہے. جب زبان پہ آپ نے لوک لگائے ہوئے ہوں, وہ پرہیزگاری کے حصار میں ہو, تقوی کے پہرے میں ہو, تقوی الہی کے پہرے بٹھائے ہوئے ہوں, تو وہ افیکٹونیس آ جاتی ہے. تو اگر وہ ہو تو پھر آقا نے فرمایا, بس جلدی جلدی آپ سے عرض کروں, آقا نے فرمایا کہ بعد صلاۃ الصبح من قرأ سبع مرات من قبل ان يتکلم, آقا نے فرمایا کہ صبح کی نماز کے بعد شخص کسی سے گفتگو کرنے سے پہلے, مخاطب ہونے سے پہلے, سبع مرات, سیون ٹائمز, سات مرتبہ, آپ سب یقیناً پڑھتی ہوں گی تعقیبات نماز میں سے, بسم اللہ وباللہ ما شاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ توکلت علی الحی الذی لا یموت والحمد للہ الذی لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. اس کو سیون ٹائمز پڑھنے کے بعد آقا نے فرمایا ثم سم باسمائنا وصل علینا, آقا نے فرمایا کہ سیون ٹائمز پڑھنے کے بعد ایوری سنگل ڈے نماز کے بعد, فجر کی نماز کے بعد روزانہ. یہ سات مرتبہ دعا پڑھنے کے بعد جو تعقیبات نماز میں موجود ہے, آپ کے موبائل میں, مفاتیح الجنان میں, سب جگہوں پہ موجود ہے, اس کے بعد ثم سم باسمائنا وصل علینا, آقا نے فرمایا پھر وہ ہمارے نام, ہمارے کیوں؟ اس لیے کہ یہ روایت خصال شیخ صدوق علیہ الرحمہ کی جلد دو میں بیان کی گئی اور اوتھینٹک روایت ہے. تمام منابع اسلامی نے اس کو بیان کیا کہ امیر المؤمنین علم اصحابہ فی مجلس واحد اربع مئہ باب مما یصلح للمسلم فی دینہ و دنیاہ, وقال علیہ السلام ذکرنا اہل البیت شفاء من الالل والاسقام وصاف السرعیب وجہتنا رضا رب عز و جل والآخذ بأمرنا. آقا نے ارشاد فرمایا, آقا نے ایک مجلس میں, ایک نشست میں آقا نے 400 ایتھیکل پوائنٹس بیان کیے, 400 آقا نے کلمات حکمت آمیز اخلاقیات اپنے اصحاب کو تعلیم کیے. اس کا نام ہی پڑ گیا باب اربع مئہ, وہ باب جس میں 400 چیزیں بیان کی گئیں. وہ جو بیان کیے اس میں آقا نے فرمایا ذکرنا, کون سے بیان کیے؟ مما یصلح للمسلم فی دینہ و دنیا, جو مسلمان کی دنیا کو بھی سکسیزفل بنا دیں, ان میں سے کسی ایک پر عمل کرنا, دنیا بھی سکسیزفل ہو جائے اور آخرت بھی, اس کی آخرت کے لیے بھی نجات کی ضامن بن جائیں وہ چیزیں. وہ جو آقا نے ایتھیکل پوائنٹس بیان کیے 400, ان میں آقا نے ایک جملہ ارشاد فرمایا ذکرنا اہل البیت شفاء من الالل والاسقام وبصابس الریب, ہم اہل بیت کا ذکر, ذکر سے مراد کیا؟ یاد, اہل بیت کو یاد کرنا, یہ یاد ہے اہل بیت کی یاد. شفاء من الالل والاسقام, بیماریوں سے, ہر طرح کی بیماریوں سے شفا ہے, وہ بیماریاں روحانی بیماریاں ہوں یا وہ فزیکل ایلمنٹس ہوں, ان سب سے شفا ہے. وبصابس الریب, ہر طرح کے شکوک و شبہات سے, ڈپریشن سے, شیطانی خیالات سے. وجہتنا اہل البیت رضا اللہ عز و جل, اور جو ہم اہل بیت کی سیرت پر عمل پیرا ہو جائے. آقا نے فرمایا سمے بے اسما انا, اس سات مرتبہ پڑھنے کے بعد ہمارا نام لو. خاص طور پہ یہ آج کل جو صورتحال ہے, فرمایا کہ جو بہت بدترین صورت ہوتی, ایک مقام پہ تو آقا کا ارشاد ہے اذا التبست علیکم الفتن کا قطاع اللیل المظلم فعلیکم بالقرآن, وہ بھی مولا کائنات کا کلام ہے کہ جب ایسی تاریک گھٹائیں تمہارے اوپر چھا جائیں کہ کبھی آنکھیں مانوسی نہ ہوں, یعنی مصائب, آلام, پریشانیاں, ابتلاعات, ٹرائلز اتنے تمہارے ہو رہے ہو کہ کوئی راہ نجات دکھائی دینے کی امید ہی ختم ہو جائے, تو اذل تو بست علیکم الفتن کا قطاع اللیل المظلم فعلیکم بالقرآن, تو قرآن کی پناہ میں آ جاؤ. اور اس مقام پہ آقا نے فرمایا یہ سات مرتبہ پڑھنے کے بعد سمے بے اسمائنا, ہمارے نام لو, ثم صل علینا, پھر ہم پہ صلوات بھیجو. آپ کے نام کیسے لیں اور صلوات کیسے بھیجیں؟ یہ جو سب سے بہترین طریقہ روایات میں بتایا گیا کہ کس طرح اہل بیت کے نام لیں, تو اللہم صل علی
اللهم صل على عبدك ورسولك وامينك وحبيبك وامينك وصفيك وحبيبك وخيرتك على خلقك. اللهم صل على عبدك ورسولك وامينك وصفيك وحبيبك وخيرتك على خلقك. وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك. افضل واحسن واجمل واكمل وازكى وانما واطيب واسنى واكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على احد من عبادك وانبيائك ورسلك وصفتك واهل الكرامه عليك. وصل على علي امير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك واخي رسولك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين. وصل على ستي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وعلي بن محمد علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي. حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك. استخلقه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله. مكن له دينه الذي ارتزيته له من بعد ارتزيته له. أبدله من بعد خوفه أمنا. يعبدك لا يشرك بك شيئا. آقا نے فرمایا روزانہ صبح ارلی مارننگ نماز فجر کی ادائیگی کے بعد جب سات مرتبہ اللہ کی توحید اس کی قدرت کاملہ اور کائنات پہ اس کے تمام اختیارات کے اعتراف پر مشتمل یہ دعا سات مرتبہ پڑھ لو تمہاری توحید کا اعتراف مکمل ہو جائے. اس کے بعد سما سم بے اسمائنا ہمارے نام لو وصل علینا اور ہم پہ صلوات بھیجو. کیسے؟ اللہم صل علی عبدک و رسولک. خدایا میری جانب سے صلوات و سلام کس پر؟ عبدک تیرے بندے پر. یاد رکھئے سب سے پہلے مقام مقام عبدیت ہے. اگر مفہوم بندگی سے آشنا ہو گیا, اگر آداب بندگی بجا لایا, اگر شرائط بندگی جان گیا تو پھر کائنات کی ہر سکسس اس کے قدموں پہ آ کے بوسازن ہوگی. لیکن اگر بندگی نہیں, عبدیت نہیں, عبودیت نہیں, آداب و رسوم غلامی معلوم نہ ہوئے تو پھر کسی مقام تک نہیں پہنچ سکتا. اللہم صل علی عبدک و رسولک تیرے بندے پر, تیرے رسول پر, و امینک تیرے رازدار, تیرے رازوں کا امین, و صفیک تیرا منتخب, چوزن, پسندیدہ, انتخاب شدہ, برگزیدہ, وحبیبکا تیرا پیارا, تیرا محبوب, وخیرتکا علی خلقک اور تیری مخلوق میں سب سے زیادہ بہترین, افضل ومبلغ رسالاتکا وحافظ سرکا تیرے رازوں کی حفاظت کرنے والا, ومبلغ رسالاتکا تیرے پیغامات کو کائنات انسانیت تک منتقل کرنے والا, پہنچانے والا, افضل و احسن و اجمل و اکمل و ازکا و انما و اطیب و اسنا و اکثر ما صلیت. افضل سب سے بافضیلت, احسن سب سے زیادہ حسین ترین, اجمل سب سے زیادہ زیبا ترین, اکمل سب سے زیادہ کامل ترین, ازکا سب سے زیادہ پاکیزہ ترین, انما سب سے زیادہ ظاہر و روشن و واضح ترین, اسنا اکثر سب سے زیادہ کثیر. صلیتا آج تک اے پروردگار جتنی کامل ترین, حسین ترین, زیبا ترین, مکمل ترین, خوبصورت ترین, پاکیزہ ترین, واضح ترین,
पसंदीदा तरीन जितनी ज्यादा सलवात तूने अपने बंदों में से भेजी है जिसपे सल्लैता वो सलवात वबारकता वो बरकत वबारकता वतरहमता वतहन्नता वसल्लमता जितनी सलवात जितनी रहमतें जितने इल्ताफात जितने इनायात जितने नवाजिशात के काबिल तूने अपने पसंदीदा बंदों को समझा उनसे सबसे ज्यादा वालातर तमाम सिफात में कामिल शक्ल में मेरी मुझ नाचीज की जानिब से तेरे रसूल पर ये सलावत व सलाम अला अब्दिका व नबीका व रसूलक व सिफ़तका तेरा पसंदीदा व अहले करामत अलैक जितने भी तूने अपने पसंदीदा और साहिबान करामत पे भेजी उनसे ज्यादा व सल्ली अला अलीना अमीरुल मोमिनीन और मेरी मेरा सलावत व सलाम अला अलीना अमीरुल मोमिनीन वसीय रसूल रब्बिल आलमीन तू आलमीन का रब है वो आलमीन का रसूल है और ये उस आलमीन पूरे पे उस रसूल का वसी है अब देखा लेकिन है तेरा बंदा वह वली का लेकिन तेरा दोस्त है आम बंदा नहीं वह अखी रसूल का तेरे रसूल का भाई है वह हुज्जत का आला खल्क और तेरी सारी मखलूक पे तेरा नायब है तेरा खलीफा है तेरी हुज्जत बरहक है वह आयत कल कुबरा और तेरी आजमत की सबसे बड़ी निशानी अली इब्न अबी तालिब का वजूद मुबारक है आयत कल कुबरा व नबाइल अजीम और मुश्ताय अजीम है इंसानियत की फलाह सलाह सआदत के लिए ज़ाते अली इब्न अबी तालिब व सल्ले अला सिद्दीकत ताहिरा और परवरदिगार तहारतों के उस मरकज पर सलावत व सलाम पैगंबर अकरम की दुख्तर बुलंद अख्तर सल्ले अला सिद्दीकत ताहिरा फातिमा सय्यदत निसाइल आलमीन आलमीन की औरतों की सरदार व सल्ले अला सिद्दीकत रहमान व इमामिल हुदा अल हसन व अल हुसैन सय्यदाई शबाब अहलिल जन्ना और परवरदिगार सिद्दीकत रहमान वो जो कायनात के लिए मुजस्सम रहमत था वो जो वमा अरसलना का इल्ला रहमतुल्लिल आलमीन का मिसदाक था उसके लिए जिन दो नवासों को तूने पैगाम रहमत बना के भेजा सिबतय रहमा व इमाम अल हुदा और जो कायनात में हिदायतों के इमाम हैं अल हसन व अल हुसैन सय्यदाई शबाब अहलिल जन्ना जो सरदार जवानान जन्नत हैं मेरा सलावत व सलाम उन पे व सल्ले अला आइम्मतिल मुस्लिमीन और मुसलमानों के सरदारों और पेशवाओं पे उन सच्चे सरदारों पे मेरा सलाम वो कौन है सल्ले अला आइम्मतिल मुस्लिमीन अली इब्न अल हुसैन व मोहम्मद इब्न अली व जाफर इब्न मोहम्मद व मूसा इब्न जाफर व अली इब्न मूसा व मोहम्मद इब्न अली व अली इब्न मोहम्मद व हसन इब्न अली व खलफ अल हादिल महदी हुज्जत का अला इबादिक जो तेरे बंदों पर तेरी हुज्जतें हैं व उमरा काफी बिलादिक और तेरे शहरों में तेरी बस्तियों में तेरी आबादियों में तेरे राजों के अमीन हैं वसल्ले अला वली अमरिकल काइमिल मुअम्मल वल अदलिल मुंतज़र व हुफ्फहु बिमलाइकतिकल मुकर्रबीन व अय्यदहु बिरूहिल कुदुस या रब्बल आलमीन और परवरदिगार मेरा सलावत व सलाम सलावतन कसीरतन दाइमा हमेशा जारी हो सारी रहने वाला दुरूद व सलाम किस पर वली अमर कल काइम तेरा वो वली जो तेरे हुक्म से कायम करने वाला है अल मुअम्मल जिससे ये उम्मीद की जा रही है जिससे ये तवक्को है कि वो कायनात में आलमी हुकूमत बपा करेगा وصل على ولي امرك القائم المؤمل والعدل المنتظر جو کائنات میں عدل کو متعارف کرائے گا کہ عدل ہے کیا جس سے انتظار ہے کہ وہ عدل کا پرچم پوری دنیا میں بلند کر سکے پروردگار اللهم ولي امرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وايده بروح القدس يا رب العالمين پروردگار اپنے ملائکہ کے حصار میں اس کو رکھ وايده بروح القدس يا رب العالمين روح القدس کے ذریعے اس کی تائید و نصرت فرما اللهم اجعله الداعي الى كتابك
ولقاؤ امام بدينك استخلفوا في الارض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتزيته له ابدله من بعد خوفه امنا يعبدك لا يشرك بك شيئا پروردگار اللهم اجعله الطائع الى كتابك پروردگار اس کو دنیا میں بھیجوا تیری کتاب کی جانب لوگوں کو بلانے والا وہ ہو اللهم اجعله الطائع الى كتابك ولقاؤ امام بامرك اور دنیا میں تیرے حکم سے حکومت اسلامی کا قیام کرنے والا ہو تیرے احکامات تیرے فرامین اور پروردگار استخلفو فی الارض کم استخلفت اللذین من قبلہ مکن لہو دینہ اللذی ارتزیتہو لہو ابدلہو من بعد خوفہ امنا استخلفو اسے زمین میں اپنا نائب اور خلیفہ قرار دے نائب و خلیفہ تو وہ ہے لیکن اسے ملائے عام میں لے کیا اسے ہماری نگاہوں اس کے جمال جہاں آرا سے ہماری آنکھوں کو منور فرما استخلفو فی الارض کم استخلفت الذین من قبلہ جیسے اس سے پہلے تو اپنے نمائندوں کو دنیا میں بھیجتا رہا مکن لہو دینہ اللذی ارتضیتہ لہو ابدلہ من بعد خوفہ امنا اپنی پسند کا دین دنیا میں اپنی پسند کی حکومت اس کے ذریعے سے قائم کر ابدلہ من بعد خوفہ امنا خوف کے بعد ایک طولانی وحشت زاد اورانیے کے بعد ایک لمبی تاریک دراز اندھیری رات کے بعد جو طلوع صبح صادق کا پیغام لے کر آئے اس کے ظہور میں تعجیل فرما آقا نے فرمایا جو روزانہ صبح اپنی صبح کا آغاز کرے اس دعا سے کبھی کوئی بلا یہ نہیں کہ آتی نہیں ہے آزمائش اس کو مضطرب نہیں کر سکتی اصل چیز تو انسان کا اطمینان ہے نا اس کے اضطراب کو ختم اور ہو سکتا ہے بلا دور بھی ہو جائے اگر مصلحت ہوگی تو وہ بلا بھاگ جائے گی اور اگر مصلحت ہوگی تو خدا اس انسان کو اتنی طاقت عطا کر دے گا ان الصدقۃ تدفع البلاء ایک صدقہ ہے جو بلاؤں کو دور کرتا ہے اور یہ یاد رکھیے گا کہ صدقہ اس شخص کا قبول نہیں ہوتا جس کے ایکسٹینڈڈ فیملی میں جتنا آگے بڑھاتے جائیں کوئی ڈیزرونگ لوگ ہوں اور وہ ان کو سپورٹ کرنے کی بجائے ادھر ادھر آؤٹ سائڈرس کو صدقہ دیتا پھرے ان کو بھی دینا چاہیے یہ بڑی غلط سوچ ہے کہ ہم فلاں جگہ دے رہے ہیں تو یہاں بھی دیں اللہ نے کبھی آپ سے کہا کہ ایک دن میں دیتا ہوں 29 دن تم خود گزارو ایک سانس میں دے دیتا ہوں باقی ساری سانسیں تم خود لے لو وہ نہیں یہ کہتا عطا کرتا ہے لم اخلو فی الحالات کلہا من امتنان 24 گھنٹے ہر لمحہ ہر پل ہر آن اس کے کرم کے قافلے آپ کی جانب آپ کے سینے حیات میں تواتر کے ساتھ کارواں در کارواں اترتے چلے جاتے ہیں اس کی رحمتیں ہر لمحہ بندے کو اپنے حصار میں لیے رکھتی ہیں اب میں عبد مومن نہیں کہتی اس لیے کہ وہ تو سبھی کو نوازتا ہے اس جمیع و احسان کا تفضل و اس کل نعم کا ابتدا اور ایک بات اور بھی ہے معمولاً یہاں تو نہیں میں نے سنا کبھی اعلان ہوتا لیکن بعض جگہوں پہ میں جاتی ہوں تو خواتین اعلان کر رہی ہوتی ہیں ساتھ رو بھی پڑتی ہیں آپ درہم دیں دینار دیں پھوٹی کوڑی دیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے وہ کہتا تم خیر کو چھو نہیں سکتے جب تک کہ مال کا بہترین حصہ راہ خدا میں قربان نہ کرو اسے فضولیات نہیں چاہیے کہ اگر بچ گیا تو صدقے کے صندوق میں ڈال دیا نہیں وہ کہتا ہے ظاہر خانہ خدا کمیٹیاں ڈال کے پیسے جمع کر کے سیونگ کر کے خانہ خدا کے حج پہ پہنچا آواز دی خبردار مارکیٹ میں گئے سب سے مہنگا موٹا تازہ پلا ہوا جانور خرید کے قربانی کرو جب اس نے قربانی کر دی تو قرآن نے آواز دی خبردار اس کا گوشت اور خون اللہ کو نہیں پہنچتا وہ بیچارہ بیٹھا سر میں جوتیاں مار رہا ہے میدان منا میں کہ ساری میری سیونگ ضائع ہو گئی اب کہتا ہے مجھے گوشت اور خون نہیں پہنچتا تو پھر مجھ سے قربانی کیوں کروائی یا میں کوئی سوکھا سڑا کوئی لولا لنگڑا کوئی جانور اٹھا لیتا مجھ سے کہا سب سے مہنگا سب سے پلا ہوا اب کہتا ہے مجھے تو اس کا گوشت اور خون ہی نہیں پہنچا ادھر سے بارگاہ حق سے آواز آئی نہیں کچھ پہنچا ہے خون گوشت نہیں پہنچا تمہارے دل کی پیورٹی پائٹی پاکیزگی تقویٰ پرہیزگاری تمہارے دل کا اخلاص بڑی قربانی سے کیوں قابل کی قربانی قبول نہ ہوئی کیوں حابیل کی ہوئی حابیل نے سب سے نفیس
सबसे महंगा सबसे बेहतरीन जानवर कुर्बान किया, काबिल ने हमारी तरह बच्चा खुचा दिया। बचा खुचा उसको नहीं चाहिए, ये उसकी बारगाह है। अपनी जरूरियात को कट करके अल्लाह की बारगाह में दो। और कुरान में कहता है लाइन अजीदन लाइन शकर तुम लाजीदन नकुम, उतनी ही ताकीद है, उतना ही एम्फसिस किया है। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे फाइनेंशियल रिसोर्सेज ज्यादा बढ़े, इंक्रीज हो, अगर तुम बनिया हो, तुम मेमन हो, तुम बहुत बड़े बिजनेसमैन हो, तुम बहुत ज्यादा मनी माइंडेड हो, तुम बहुत ज्यादा अच्छी बिजनेस की सलाहियत रखते हो पैसा कमाने की, तो फिर याद रखो ज्यादा खर्च करो। फाइनेंशियल रिसोर्सेज अगर बढ़ाना चाहते हो तो फिर लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम। मौला कायनात ने फरमाया जितना खर्च करोगे उतना उसी तनासुब से बढ़ता चला जाएगा। लिहाजा राह खुदा में दिल खोल के खर्च करो और इतना खर्च करो कि तुम्हें थकन महसूस ना हो। तो आका ने फरमाया इन्ना सदका, रिश्तेदार तंग करते हैं, इतना अरसा इनको सपोर्ट किया और ये आस्तीन के सांप, तो आप इनको नहीं देना। वो इमाम बारगाह में आती खातून, अब उनको देना, खुदा कहता कबूल नहीं है। वो डिजर्विंग है, उसको भी दो, लेकिन इनको तुम्हारी मर्जी पूछी किसने? तुम इसलिए इसे दे रहे थे कि तुम्हारे कसीदे पढ़े? यानी तुम्हें कोई मिरासी चाहिए, कोई खुशामदी चाहिए जो हर वक्त तुम्हारी तारीफें करे? ये तो बहुत अच्छी बात है कि तुम जन्नत कमा रहे हो, वो तुम्हारी जड़ें काट रहा है, तुम उसे दे रहे हो। वो बदबख्त तुम्हारी बुराई करता है, वो तुम्हें निगाह नफरत आमेज से देखता है, वो दूसरों से कहता है मुझे इतना सा दिया, अपने पास इतना है। वो जो तुम्हारे पास इतना है, वो उसकी इस बकवास से सारा हलाल हो गया। अगर उसमें कोई कमी कोताही खराबी तुम्हारी जानिब से हो भी रही थी कि तुमने कुछ ऐसे फजूल खर्चियां कर ली, अब वो सारी उसकी इस कमीनगी ने बख्शवा दी और उसकी इस कमीनगी से तुम्हें अल्लाह और औज और इज्जत। तुम्हारी डीलिंग इससे नहीं है, ये समझने की कोशिश करो। वल्लज़ीन सबरु इब्तिगा लिवजह रब्बिहिम, खालिक कहता लिवजह रब्बिहिम, जिन्होंने मेरी जानिब देखा, तुम इसको नहीं दे रहे उसको दे रहे हो, ये डीलिंग तुम्हारी उस तरफ है, तिजारत उस। इसीलिए मौला कायनात ने नहजुल बलागा में फरमाया, वक्त नहीं है, खुतबा है उनका, फिर कभी बयान करेंगे कि ये दुनिया मैदान तिजारत है औलियाए खुदा के लिए, दोस्ताने खुदा के लिए, और दूसरा पार्टनर तुम्हारा अल्लाह है, और ये इतना अच्छा पार्टनर है कि अपना पूरा हिस्सा भी दे देता है और तुम्हारे हिस्से को भी बढ़ाता चला जाता है। अज़ाफ़म मुज़ाफ़ा का मिस्दाक बना के मसलुल्लज़ीन युन्फ़िकून फ़ी सबीलिल्लाह, वो अफराद कुरान करीम कहता है जो राह खुदा में खर्च करते हैं, मसलुल्लज़ीन युन्फ़िकून फ़ी सबीलिल्लाह, वो अफराद जो राह खुदा में खर्च करते हैं। كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة بالله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم। अगर तुम्हारी नीयत को, अगर तुम्हारी नीयत को रियाकारी का वायरस नहीं लगा, والله واسع عليم, क्योंकि वो गैब को जानता, इतना अता करेगा, इतना करेगा, इतना करेगा, इतना करेगा, दुनिया में तो 700 गुना कहा और आखिरत में इतना कि तुम्हारे तसव्वुर की सरहदों से मावरा, तायर फिक्र इंसानी इतनी बुलंद परवाजी का मुजाहरा कर ही नहीं सकता। लिहाजा इनसे सीखो जो हमारे रोल मॉडल्स हैं, उनके बड़ों से सीखो, बच्चों से सीखो, उनकी हालत अम से सीखो, उनकी हालत जंग से सीखो, उनकी गुरबत से सीखो, उनकी मजलूमियत से सीखो, उनके फजाइल से सीखो। कैफा उहसी जमील सनाबिकुम, आपके मसाइब को कैसे बयान करूं, जो हम ज़ियारत जामे कबीरा में पढ़ते हैं, आप पे जितने मसाइब आए, कहा कि कुल्लु मन काना मई युक्तल गदन, जितने लोग हैं मेरे साथ ये कल सब मार दिए जाएंगे, मार डाले जाएंगे। कहा अना फी मई युक्तल या अम्मा, क्या उनमें मेरा नाम भी है? पाल कई फतरल कत्ल,
तुम्हारी क्या राय है शहादत के बारे में, कत्ल किए जाने के बारे में? काला या अम्मा अहला मिनल असल, काल नाम वबलद या रजी, काल या अम्मा यानी अयह जुमूना अनल अल हरम। कहते हैं कि जब इमाम ने कहा कि मौला, जनाब खासिम ने कहा मौला क्या मेरा नाम भी है शुहदा की फहरिस्त में जो कल मारे जाएंगे, तो आका ने ये नहीं फरमाया कि है, आका ने फरमाया कैफ तरल कत्ल, तुम्हारी राय क्या है शहादत और राय खुदा में कत्ल के। या अम्मा अहला मिनल असल, अंदाज़ा कीजिए बच्चा है, बच्चा 13 साल शहजादा है, का शहद से ज़्यादा शीरी। अब आका ने जवाब दिया नाम वबल दे रजी, तू तो बड़ा है, यहाँ तो 6 महीने का मेरा सगीर भी, 6 महीने का रजी सगीर भी हुसैन का बाकी नहीं बचेगा। कहा अयह जुमून अलल हरम, चचा जान क्या ये बदबख्त खेमों पे हमला आवर हो जाएंगे? फरमाया नहीं, मैंने वाक़यात को छोड़ दिया। इमाम हसन मुज्तबा की 5 औलाद में से अफराद जिनकी करबला में मौजूदगी साबित है, इनसे ज़्यादा हों तो वो भी हो सकते हैं, लेकिन 5 की साबित है। अब्दुल्ला अकबर, हसन मुसन्ना जनाब फ़ातिमा कुबरा के शौहर, और जनाब फ़ातिमा मौला इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन की जौजा और इमाम मोहम्मद बाकिर की वालिदा गिरामी, और कासिम इब्ने हसन और अब्दुल्ला असगर जो करबला के मैदान में शहीद हुए। आप सब तशरीफ़ लाइएगा बारगाह आलमदार में, वहाँ पे 12:30 बजे 1:45 मेरा खिताब है रोज़े आशूरा योम आशूरा, वहाँ पे जुलजना भी बरामद होता है और बहुत तारीखी मजलिस होती है, आप सब तशरीफ़ लाइएगा। ये अब्दुल्ला असगर जो हैं ये रोज़े आशूरा, इनका जिक्र होना भी ज़रूरी है। ये रोज़े आशूरा चूँकि बहुत छोटे थे, 10 साल के थे, तो शिद्दत प्यास से बेहोश हो गए थे, और बहुत से शहजादे शहजादियाँ ऐसे थे जो शिद्दत प्यास से बेहोश थे, तो रोज़े आशूरा ये शिद्दत प्यास से बेहोश हुए और एक खेमे में पड़े रहे। अब ऐसी अफरा तफरी का आलम, लाश पे लाश आ रहा है, किसी को ख्याल ही नहीं रहा कि वो मौजूद नहीं है। कहते हैं कि जब शाम आशूरा ढली तो जब इमाम हुसैन ने आवाज़ बुलंद की हल मिन्ना सिरियन सोरोना, तो एक मरतबा बीवियों के इतने शदीद गिरिए की आवाज़ बुलंद हो कि खेमों की सुतूनों में बीवियों ने सर टकरा टकरा के अपने सरों को जख्मी कर लिया, इतनी शिद्दत का गिरिया हुआ। तो अब्दुल्ला जो बेहोश थे, अचानक इस चीखों पुकार से उनकी आवाज़ आंख खुली, तो वो भागे, एक खेमे में आए, दूसरे में, तीसरे में, सारे खेमे देखे सब खाली हैं, कुछ पता नहीं क्या हो गया। आखिर उस खेमे में आए जिसमें सारी बीवियां जमा हैं, तो जब देखा तो पता चल गया कि चचा के सीने पर कातिल सवार है। इमाम हुसैन ने मक्तल से आवाज दी, ये वो वक्त था जब खुदा ने जमीन करबला को बुलंद किया। इमाम हुसैन ने मक्तल से आवाज दी, ज़ैनब उम्मे कुलसूम अब्दुल्ला को रोक लो। बीबियां पीछे भागी, जनाब उम्मे कुलसूम ने शहजादे का दामन खींचा लेकिन शहजादे ने छुड़ा लिया। मैदान करबला में आए, इमाम हुसैन की पुश्त पे कातिल सवार, अब्दुल्ला ने आके अपना बाजू गले पे रख दिया, उसने बाजू काट दिया। अब्दुल्ला ने जल्दी से अपनी गर्दन चचा की गर्दन पे रखी, उसने गर्दन भी काट दी। और जालिम कातिल इतना संग दिल है कि उसने इतना रहम नहीं किया कि अब जब के हुसैन का आखिरी वक्त है तो हुसैन को यह सदमा ना दे कि वो शहजादा जो आका ने अपने बच्चों की तरह पाला था। अब्दुल्ला हुसैन के सीने पे सोते थे, हुसैन को अपने बाबा कहते थे, शहीद कर दिया। दूसरे बेटे इमाम हसन मुज्तबा के शहजादे कासिम इब्ने हसन हैं, ये 2.5 साल के थे करबला के मैदान जब इमाम की शहादत हुई, करबला के मैदान में आए, ये भी इमाम हुसैन की गोद में पले। तो जब करबला में आए तो अब मैंने आज फिर मकातिल को देखा। मेरा फेवरेट मशगला है, मैं साल भर मकतल की किताबें पढ़ती रहती हूँ, मुझे बहुत बहुत तस्कीन होती है मसाहिब अहले बैत पर मबनी ये किताबें, और मैं अक्सर अकेली रोती हूँ और फिर ये सोचती हूँ कि ये रिवायत अपने ऑडियंस से शेयर करूँगी। जब मुहर्रम आता है फिर वो अफरा तफरी में बसा औकात में नई रिवायतें बयान नहीं कर पाती जो यहाँ के मेम्बरों पर बयान नहीं होती।
आज मैंने एक सरसरी सा जायजा लिया था मक्तल की 5-6 किताबों का गूगल करके। कासिम जब रोजे आशूरा हुआ तो कहते राल कासिम अम्माहुल हुसैन फी यौम आशूरा वक़द कुतला असहाबहु वजमउ मिन अहले बैतही वसमिअ निदाअहु वहुव यकूल हल मिन नासिरिन यंसुरुनी फजाअ इला अम्मिहिल हुसैन يطلب الرخصة لمبارزة العادة فرفض الإمام الحسين عليه السلام لأنه كان ولدا صغيرا قاسم ابن حسن देख रहे हैं मैदान करबला में कि हुसैन के कुछ असहाब मारे गए और कुछ अहले बैत भी मारे गए। तो कासिम ने देखा कि चचा ने एक आवाज बुलंद की समिअ निदाअहु वहुव यकूल इमाम ने आवाज बुलंद की हल मिन नासिरिन यंसुरुनी कोई है जो मेरी मदद करे। यह आखिरी वक्त नहीं है, इससे पहले भी इमाम ने यह आवाजें बुलंद की थी क्योंकि इमाम हुज्जत तमाम करना चाहते हैं पूरी फौज पे। तो कहते हैं कि फजा इला अम्मही कासिम अपने चचा की जानिब आए किस लिए यतलुब रुखसा लिमुबारजत अलआदा ताकि जंग की इजाजत तलब करे। आके कहते हैं या अम्मा एज़न ली बिल क़िताल चचा मुझे जंग की मरने की इजाजत दीजिए। कहते हैं 7 मकामात करबला में ऐसे हैं, अब वक्त कम हो जाता बयान नहीं कर पाऊंगी, जहां हुसैन बहुत शिद्दत से रोए, बहुत शिद्दत से, और वो जो 7 मकामात की शिद्दत से रोए उनमें से सबसे ज्यादा बुलंद आवाज से रोए जब कासिम ने इजाजत तलब की। फबका अलैहि सलाम बुकान आलिया हुसैन इतना रोए के रोते रोते रेत पे बैठ गए, बड़ी देर तक रोए, पता नहीं क्या क्या ख्यालात ज़हन में आए और फरमाया आका ने फरमाया इर्जे इला उम्मिक मेरे बेटे अंता वदीअतु अखी तू मेरे भाई की निशानी है, इर्जे इला उम्मिक अपनी माँ की जानिब लौट जा। जनाबे कासिम बड़े मुस्तरब हुए, फिर मैंने वाकयात को छोड़ दिया। बहरहाल कासिम वो तहरीर ले आए जिसमें लिखा था मिन अल हसन इब्न अली इला अल हुसैन इब्न अली ये खत एक भाई से दूसरे भाई की जानिब है। इमाम ने वो भी करबला के मैदान में पढ़ा और देर तक रोते रहे, फिर कासिम को तैयार करने लगे। अब कासिम उन शोहदा में से हैं जिनका कद बहुत छोटा 13 साल बच्चा है। हमीद इब्ने मुस्लिम ने क्या कहा कासिम के बारे में, हमीद इब्ने मुस्लिम यजीद का मौर्रख है, कहता खरजा इलैना गुलामुन वकाना वजहहू शुक्कतु कमर कहता खेमे से एक बच्चा निकला फौज की तरफ आया खरजा इलैना गुलामुन एक बच्चा था कम उम्र लड़का था वकाना वजहहू शुक्कतु कमर खुदा की कसम उसका चेहरा चांद के कटे हुए टुकड़े की मानिंद था। जरा तो कोई पूरी आती नहीं, वैसे भी कासिम कहते हैं नाजुक थे, दुबला पतला शहजादा, नाजुक बदन शहजादा। इमाम ने कहा अब क्या पहनाऊं, कहते इमाम ने थोड़ी देर सोचा कोई जिरा तो पूरी आ नहीं सकती, कोई सामान्य जंग, इमाम ने एक कपड़ा लिया कफन की तरह खुला खुला वो पहना दिया, उसका एक सिरा चेहरे पे डाल दिया। हमीद इब्ने मुस्लिम कहता फी यदिहि सैफ सिर्फ एक तलवार थी इस शहजादे के पास, यह घोड़े पे सवार हुआ, जब ये मैदान में आया तो इसने कहा इन तुन के रूनी फान अब्न हसन जान लो अच्छी तरह मैं हसन मुज्तबा का शहजादा कासिम हूँ। जब ये बात कही तो कहते हैं कूफियों में से फौज में कुछ ऐसे सिपाही थे, कुछ ऐसे कमांडर थे जिनको इमाम हसन से शदीद बोझ था और उसकी वजह जंग जमल में होने वाला वो वाकया था क्योंकि मौला कायनात ने इमाम मुज्तबा से ऊँटनी के पैर कटवाए थे तो उनको बहुत बोझ था इमाम मुज्तबा से। तो कहते जैसे ही पता चला कि ये हसन का शहजादा है सारे कमांडर इकट्ठे हो गए, सारी फौज से मटाई, कहते वो जो कमाने बनाई गई थी बड़े पत्थर फेंकने के लिए और वो जो तीर थे मूसलाधार बारिश की तरह, लेकिन कासिम इसके बावजूद बड़ी बहादुरी से लड़े, लड़ते रहे। या एक मकाम ऐसा आया कि मैं पढ़ा करती हूँ कि एक जालिम ने कमर में गुर्ज मारा। आज मैंने दोबारा मकातिल देखे, 5-6 मकतल मैंने जल्दी जल्दी चेक किए, उसमें था कि एक मलहून ने क्योंकि हाशमी जवानों को कोई सामने से अटैक नहीं कर सकता था इतने बहादुर थे, एक मलहून ने पुश्त की जानिब से आके
अपनी तलवार कासिम की कमर में घोंप दी। वो तलवार घूमती घूमती सीने से बाहर आ गई। जब वो तलवार सीने से बाहर आई तो फसाहल गुलाम या अम्मा, कासिम की एक चीख निकली, चाचा जान। और अगर आप ज़ियारत नाहिया पढ़ें तो इमाम ज़माना ने जो सलाम पेश किया है उसमें इमाम ज़माना कहते फजा अल हुसैन का सख्र, इमाम हुसैन हवा की माने लपके, जितनी तेजी से हवा का झोंका आता है इमाम हुसैन दौड़े मैदान की तरफ। जब इमाम हुसैन आए तो शहजादा घोड़े से नीचे आ चुका है और कमर की जानिब से जो तलवार पैवस्त हुई वो सीने की जानिब से बाहर निकल चुकी है। इमाम हुसैन ने सामने देखा, सामने क्या मंजर देखा, इमाम फासले पर हैं, देखा एक मलून फौज का एक कमांडर वो कासिम के सीने पर बैठ गया, उसके हाथ में खंजर था। वो यतीम हसन का सरकन से जुदा करने लगा। इमाम हुसैन के पहुंचने तक बहुत देर हो जाती, इसलिए इमाम हुसैन ने अपनी तलवार को जंगजुओं की तरह हवा में घुमाया, घुमा के उस मलून की कलाई का निशाना लिया। वो तलवार रिहा की, वो उसकी कलाई पे जाके गिरी, उसकी कलाई टूटी, हाथ उसका गिर गया। जब हाथ गिरा उसका, इमाम अभी फासले पर थे, वो था कमांडर फौज का, उस मलून ने जल्दी से अपना गिरा हुआ हाथ दूसरे हाथ से उठा के फौज की जानिब उछाल दिया। जब फौज की जानिब उछाला तो इमाम हुसैन पे हमला हो गया, घोड़े भागने लगे क्योंकि कमांडर का हाथ कट गया। इमाम हुसैन पे हमला हुआ, अब इमाम हुसैन जंग लड़ने लगे। जब जंग लड़ने लगे, इधर इमाम हुसैन जंग में मसरूफ हो गए, जितनी कोशिश कर रहे हैं कि शहजादे तक पहुंच जाएं, इमाम शहजादे तक नहीं पहुंच पा रहे। या एक मर्तबा कासिम की एक कमजोर सी आवाज आई, और वो आवाज इसलिए आई, आज ही मैंने मखमल में पढ़ा है, वो आवाज इसलिए आई कि ये मलून कमांडर जिसका हाथ कट गया था, इसने वो खंजर जो पहले से हाथ में था, इसने कासिम के सीने को दो टुकड़े किया उस खंजर से। कासिम के सीने के दरमियान खंजर मार के दो टुकड़ों में तकसीम किया। जब खंजर कासिम के सीने में पैवस्त हो रहा था तो शहजादे की एक कमजोर सी आवाज बुलंद हुई, कहा चचा जान मेरी हड्डियां टूट गई, मेरी हड्डियां टूट गई। हुसैन ने पलट के देखा, मगर जंग हो रही है। अब उस जंग के दौरान घोड़े दौड़ रहे थे, जब कासिम का सीना दो टुकड़ों में बट गया तो घोड़ों ने जिंदा बदन पे दौड़ना शुरू किया। और जब हुसैन पहुंचे तो वहां कोई लाशा न था। हुसैन ने आवाज दी, साहिल हुसैन, बुलंद आवाज से पुकारे, भतीजे कासिम कहां हो? कोई जवाब ना आया। फिर इमाम एक टीले पे गए, इमाम ने फरमाया कासिम चचा नहीं, इमाम वक्त तुझे पुकार रहा है, मुझे बतला तू कहां है। जैसे ही कहा इमाम वक्त की पुकार पे आवाज दे, जमीन करबला पर मैदान में खेमा के अतराफ में गोश्त के छोटे बड़े रेजे उछलने लगे। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन की आवाजें।